सरज़मीन हिंदुस्तान, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर आरिफ कुरैशी और आप देख रहे हैं ज़ी आरिफ ज़ी यूट्यूब चैनल। तो आइए दोस्तों, यह जो स्क्रीन पर देख रहे हैं आप, इसे हम कहते हैं अड़ूसा। ये अड़ूसा के पत्ते हैं और मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आपके यहाँ इसे क्या बोला जाता है, किस नाम से जाना जाता है, यह अवश्य कमेंट करके बताएं और इसे किन किन कामों में लाया जाता है यह ज़रूर बताएं। दोस्तों, हमने इसका उपयोग किया है वो मैं आपको आज आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। मेरे भाइयों, इसका उपयोग है ब्रोंकाइटिस, कफ, दमा, सांस यानी कि कोई भी फेफड़ों के रोग हों तो इसका उपयोग बहुत ही ज़बरदस्त और कारगर मैंने स्वयं बहुत सारे रोगियों पर किया। किसी व्यक्ति को श्वास की शिकायत है, बहुत ज़्यादा खांसी आती है या बार बार ठंड लग जाती है, सर्दी हो जाती है, उस व्यक्ति को इसका रस आधा चम्मच लेकर के, आधा चम्मच शहद मिला करके खाना खाने के 1 घंटे के बाद, सुबह और खाना खाने के 1 घंटे के बाद शाम को देने से कफ, दमा, सांस, अस्थमा आदि फेफड़ों के रोगों में बहुत ही असरदार कारगर है। यह अड़ूसा के पत्तों का अर्क। याद रहे, 1 साल के बच्चों से कम उम्र के लोगों को नहीं देना चाहिए, यानी कि जब आपका बच्चा 2 साल का हो तभी दे सकते हैं और गर्भवती महिलाओं को ज़्यादा मात्रा में इसे न दें। ये बहुत ही अच्छा उपयोगी है। अगर किसी को पुरानी खांसी है, कफ जकड़ा हुआ है, निकल नहीं रहा है, तो आप इसका उपयोग करिएगा। यह अड़ूसा के पत्तों का रस आधा चम्मच और आधा ही चम्मच आपको लेना है छोटी मक्खी वाला शहद। इसके इस्तेमाल से आपके फेफड़ों के सभी रोगों में बहुत ही अत्यंत लाभदायक है। अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क भी कर सकते हैं। मैंने अपने कई वीडियोस में नंबर दिए हुए हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक